अस्सलामुअलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे पास मर्सिडीज़ आई है जो कि 100 से ऊपर स्पीड जाती है तो व्हील बबलिंग करता है। तो देखते हैं किस चीज़ की प्ले है, क्या मसला है। स्ट्रिंग असेंबली का भी हो सकता है, चिमटे का भी हो सकता है। ये देखें, ये प्ले है, इसकी वजह से हमारी गाड़ी बबलिंग करती है 100 की स्पीड से ऊपर जाके। तो दोस्तों ये देखें, ये चिमटा और इसकी असेंबली लगी हुई है। तो ये जो रैकेट आ रहा है असेंबली का है और ये जो है ये चिमटा है। तो हमारी जो प्ले आ रही है वो असेंबली में आ रही है। हमारी असेंबली रिपेयर होगी, हमारी गाड़ी ओके हो जाएगी, बबलिंग ख़त्म हो जाएगी। तो अपना ख्याल रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।